हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं बारिश जैसा नज़ारा। अभी धान का टाइम है। यहाँ तो हमारी धान नहीं गिरी है, आप देख सकते हैं। साइड में जीरा धान है। हवा बहुत तेज़ आई थी फिर भी नहीं गिर पाई है। बाकी उधर आगे का खेत का क्या हुआ, मेरे को तो सो गया जैसा लग रहा। बहुत तेज़ हवा थी दोस्तों। यहाँ धान को तो नुकसान नहीं पहुँचा है। बाकी बारिश का जैसा नज़ारा देख सकते हैं आप, बारिश गिर रही है जैसी। फिर छत पे देखो, ये पीली पीली तिरपाल दिख रही है दोस्तों, इसमें मक्का सूख रही है। छत के ऊपर से देखो कितना भारी नज़ारा, बारिश के जैसे पानी भरा गया इधर खेतों में। आप दूर दूर तक देखोगे तो बारिश का नज़ारा। हमारी जेसीबी, ये हमारा छत। छत के ऊपर का नज़ारा। और ये आगे हमारे अशोक भाई साहब की धान देख सकते हैं आप। अभी की जो हवा चली है उससे किसान को नुकसान हो गया, पूरी धान आड़ी हो गई दोस्तों। घर भी देख सकते हैं आप।